Okay, let us start with the session. Okay, so in previous session, that is in the last lecture, yesterday we have done the two layers, that is data link layer and the network layer. Okay, and then we'll just take a recap of these two layers. The first layer, that is the physical layer, was responsible for movements of individual bits from one hop to another hop. Then the data link layer was responsible for moving of frames from one hop to the next hop. Okay. In the third layer, that is the data, that is the network layer, which performs two major functions, and logical addressing and routing. It provides the logical address. It means it provides IP addresses to the packet so that it can travel in the network, okay, and it can reach the destination properly. And routing is, or routing was also provided to, so that the correct path, the route will be provided to the packet so that it will reach the destination. The network layer was responsible for the delivery of individual packet from the source to the destination. Okay, we saw this one from the help of the diagram also. Okay, so this is the from the left hand side, you will find this is the source and this is the destination. Okay, so your network layer will provide the service, or the it takes the responsibility of delivering a packet from this A node, to the F node. This F is your destination. Okay, so there is a slight changes, or we can say difference in your data link layer and the network layer. After that, we'll start with the next one, that is transport layer. So basically, it now comes to the transportation. This is the fourth layer of OSI reference model, and it is responsible for the transportation basically. So whatever packets and whatever data you are having at the sender side, so for carrying that particular data or package to the other side or to the destination, this transportation service will be responsible. Okay, so this transportation service is provided by this layer, that is transport layer, and it provides the reliable data transport. And we want that every user in the network wants their data to be traveled, their data to be transferred in a very secure manner. The data must be in a sequence and it must be error free. Okay, while traveling, lots of errors are being added in the data, and then the data becomes something else. Okay, so we don't want the data to be noisy data. Okay, and in sequence data. Okay, we want our data to be in sequence and must have be error free. Okay, so everyone wants this these two. So this is done by this transport layer. So basically, transport layer services communicate in two ways. Okay, one is connection oriented and second is connection less service. Okay, you will find the question, one question is always coming in the examination, that what is connection oriented service and connection less service. Okay, so basically we have two protocol. I told you earlier also that this is a very important question, and sometimes it is asked in viva examination also and in theory examination also. Okay, what is connection oriented service and what is connection less service? Otherwise, the same question will be asked in this term, what is TCP and UDP? Okay, so you need to explain the same thing, because the connection oriented protocol is the connection oriented service is provided by the connection oriented protocol, and the connection oriented protocol is TCP. Okay, that is transmission control protocol. Okay, and the connection less service is provided by the connection less protocol, that is UDP, user datagram protocol. Okay, so when any of the question is asked, that is connection oriented service or connection less service, the difference between connection oriented and connection less, ya question agar aata hai TCP and UDP, because dono terms mein question exam mein aaya hai. Okay, and this is a very common question in viva. So class isko dhyan se chalo. So your transport layer service, your transport layer basically communicate in two ways. One is connection oriented and connection less. Okay, so just for our understanding, just imagine that your connection oriented service is a very good service. Okay, because it gives you the acknowledgement. Okay, see the points I have written in front of the connection oriented and connection less. In connection oriented service, we got acknowledgement after each and every packet. Okay, imagine we have two computers. Okay, this, so these are two computers,
one computer and this is another computer. Okay, so this is A and this is B. Okay, so this is my source and this is my destination. Okay, and I have a lot of packets. Okay, you can imagine this transport layer as a transportation company. Okay, we used to अगर हमको कुछ data वगैरह अगर carry करना होता है, कुछ सामान लेके जाना होता है, तो we used to contact the transportation company. So transportation company comes to our home and see, जैसे कि आपके movers and packers होते हैं, sorry packers and mover होते हैं. तो दे यूज टू कम एंड सी द सामान जो भी हमारे पास में है एंड दे डिसाइड दैट विच ट्रांसपोर्टेशन इज फीजिबल फॉर देयर सामान ओके फॉर देयर लगेज. सो इफ यू आर हैविंग इफ यू आर शिफ्टिंग एंड इफ यू आर मूविंग फ्रॉम वन लोकेशन टू अदर लोकेशन देन वी रिक्वायर एटलीस्ट 407 आईचर और एनी अदर बिग एंड बिग ट्रेलर ओके जिसमें हमारा पूरा सामान आया. सो वो आते हैं देखते हैं. सो इमेजिन एट द सोर्स आई एम हैविंग दिस पैकेट ओके. सो ये हमारा एक पैकेट है, उसके पीछे हमारा दूसरा पैकेट है ओके. एंड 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 फ्रॉम वेयर दिस पैकेट्स केम ओके आवर डेटा हैज बीन डिवाइडेड इनटू नंबर ऑफ पैकेट्स ओके. हमारा डेटा डिवाइड हुआ है तो ये पैकेट्स में जाए बिकॉज वी कैन से इट इज नॉट लाइक के आवर डेटा विल गो एज इट इज ओके. इफ यू आर हैविंग वन MP3 फाइल और वीडियो फाइल देन इट विल गो एज इट इज ओके. द डेटा इज डिवाइडेड इनटू नंबर ऑफ पार्ट ओके एंड आफ्टर दैट दोस पार्ट आर बीइंग सेंट इंडिविजुअली ओके. So imagine your MP3 file which was of around 5 MB, 4 MB, 2 MB, 3 MB, whatever size, okay. It was divided into number of part, okay. It was divided into number of part and after that we got these two packet, okay. So, two nahi balki teen packet ho gaya for example. So imagine this is the first packet, packet number 1, this is packet number 2 and this is packet number 3, okay. Now sender will send this packet number 1 okay. So packet number 1 aapka jayega and packet number 1 will reach at the destination and then it will be received okay. So it will receive the packet number 1 okay. So the sequence which we have maintained for packet 1, packet 2, then first packet 1, packet 2, packet 3, that's why this sequencing is also important. To sequencing hoti hai aapke packets ki wo important hoti hai so that it can be easily compiled at the receiver side okay. So it will receive the packet, will keep it over here ke bhi packet 1 receive hua. After packet 2 will be sended, so packet 2 aapka aa gaya, packet 2 mil gaya okay. Then packet 3 acha we were talking about the acknowledgement ACK. I have written over here ACK. I have written over here ACK, that is acknowledgement okay. So in connection oriented service, if you are using the connection oriented service, then you will get an acknowledgement okay. How you will get an acknowledgement, just look at it. So after sending the packet 1, when receiver will receive the packet 1, it will send one packet, it will send one acknowledgement. Your B will send one acknowledgement. So B jo aapka receiver hai, it will send an acknowledgement for P1 okay. It will send an acknowledgement for P1. So just to make sure that the receiver will make sure, I'm sorry, the sender will make sure that okay, the receiver has received the packet, that is P1. The P1 has been received by the receiver and now I'm ready to send the packet number 2. So A aapka jo ke sender hai, it will not send the next packet in connection oriented service. I am talking about connection oriented service okay. So in connection oriented service, your sender will not send the next packet until and unless it will get the acknowledgement of the packet which it has already sent in okay. So jo packet send kiya hai uska jab tak acknowledgement jab tak nahi milega tab tak ke aapka sender dusra packet nahi bhejega. Ye hota hai aapke connection oriented service mein. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट सर्विस आपका मतलब सर्विसेज के अंदर आपका ये फर्स्ट पॉइंट है रिगार्डिंग एक्नॉलेजमेंट. ऑन द सेम साइड इफ यू विल कंपेयर द कनेक्शन लेस सर्विस देन इन कनेक्शन लेस सर्विस ये आपको एक्नॉलेजमेंट नहीं प्रोवाइड करता है ओके. आफ्टर सेंडिंग फॉर एग्जाम्पल इफ इट इज सेंडिंग इन कनेक्शन लेस सर्विस इफ इट इज सेंडिंग पैकेट 1 देन आफ्टर सेंडिंग द पैकेट 1 इट विल इमीडिएटली इट विल सेंड द नेक्स्ट पैकेट ओके. It will not wait, this sender will not wait for the acknowledgement of the packet which it has already sent okay. It will not wait for the acknowledgement, iska wait nahi karega
ओके इट विल सेंड द नेक्स्ट पैकेट, अब ये नेक्स्ट पैकेट को भेजेगा और इमीडिएटली आफ्टर द सेकेंड पैकेट इट विल सेंड द थर्ड पैकेट. ओके सो दिस इज द डिफरेंस, यू कैन राइट फॉर एज अ फर्स्ट पॉइंट दैट इज एक्नॉलेजमेंट एंड नॉट नो एक्नॉलेजमेंट. ओके फॉर कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस एंड फॉर कनेक्शन लेस सर्विस. ओके आगे बढ़ते हैं. When we talk about this connection-oriented service, then in connection-oriented service, when your sender is waiting for each and every acknowledgement, then you can imagine, you can just observe that after sending first packet, if it is waiting for the acknowledgement, then it must be slow. Okay, as compared to the connectionless service, it must be slow. So, हमारी जो connection-oriented service है, it is quite slow because after sending packet one. It is waiting for the acknowledgement. So when acknowledgement will be received by A, so then only it will send the next packet. Otherwise, it will wait. Okay. And meanwhile, your connectionless service is doing what? It is after sending or after transmitting the packet one, it is immediately it is sending the packet two. Okay. So the time you can imagine. So थोड़ा सा आपका जो connection oriented service है, this is quite slow as compared to the connectionless service because it is fast. Okay. Because it is not waiting for the acknowledgement. So these two points are connected, but these are two different points. So this is slow and this is fast. So this is the second point. Now the third point, that is reliable. Okay. In connection oriented service or in connection oriented, by means of connection oriented protocol, we get a reliable service. Okay. We get a reliable service. Okay. How the service is reliable over here? We have lot of meaning over here actually. It contains the things like the service is reliable means the special care is being taken for all the packets in the connection oriented service. Okay. if there is any packet loss, so like example, we'll take one example. Your packet one is traveling. Okay. Just imagine your packet one is traveling and it has reached at the middle of the distance. Okay. ये पूरे distance में यहाँ तक पहुँचा है. यहाँ तक पहुँचने के बाद में cause of any reason your packet one has lost. Okay, आपका packet हो गया lost. अब ये lost होने के बाद में what will be the situation? Just look at the situation. Your packet one has lost. Okay, so your packet one for reaching from this source, you know, which मैं बोल रहा हूँ तो इसको एकदम ध्यान से सुनना. Okay. सो ये थोड़ा सा आपको इमेजिन करना है एंड देन लेटर ऑन यू वी रिक्वायर दिस कॉन्सेप्ट. ओके पैकेट वन रिक्वायर्स फ्रॉम द सोर्स टू द डेस्टिनेशन इट रिक्वायर्स 1 मिनट. एग्जाम्पल आई एम जस्ट टेकिंग एन एग्जाम्पल. ओके सो ईच एंड एवरी पैकेट विल टेक 1 मिनट फॉर रीचिंग फ्रॉम सोर्स टू द डेस्टिनेशन. ओके सो यूअर पैकेट ए सॉरी यूअर सेंडर ए विल कीप अ काउंटर. अपने पास में एक टाइमर लगा सॉरी काउंटर नहीं एक टाइमर लगाएगा तो दैट टाइमर विल वॉर्न द सेंडर दैट के वी हैव सेंड द पैकेट ऑन 12:05 फॉर एग्जाम्पल 12:00 को हमने या 12:05 को हमने भेजा है. ओके सो इट टेक्स ओनली 1 मिनट. ओके तो 1 मिनट जाने के लिए और 1 मिनट उसका एक्नॉलेजमेंट आने के लिए सो टोटल इट रिक्वायर्स 2 मिनट. मैं जस्ट आपको एग्जाम्पल देके समझा रहा हूँ सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड व्हाई द सर्विस इज रिलायबल इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस एंड व्हाई द सर्विस इज नॉट रिलायबल इन द कनेक्शन लेस सर्विस. सो फॉर रीचिंग द पैकेट दैट इज P1 एट द रिसीवर साइड इज इट विल टेक 1 मिनट एंड फॉर एक्नॉलेजमेंट ऑफ द सेम पैकेट इट विल कम बैक टू द सेंडर इट टेक्स 1 मिनट. ओके सो 1 मिनट इट बिकम्स 2 मिनट. ओके तो मतलब 2 मिनट होने के बाद में यूअर सेंडर विल बी वरीड. ओके सेंडर आपका एकदम वरी हो जाएगा कि मैंने पैकेट भेजा था लेकिन वो आया नहीं है. अगर आ गया अगर उसका एक्नॉलेजमेंट आ गया देन यूअर सेंडर विल अंडरस्टैंड के हाँ नाउ द पैकेट वी हैव रिसीव द एक्नॉलेजमेंट वी हैव रिसीव इट मीन दैट द पैकेट वन हैज रीच सक्सेसफुली. ओके अगर नहीं आता इन केस फॉर एग्जाम्पल ना थोड़ा सा केस चेंज करते हैं आपका पैकेट वन हो गया लॉस. ओके अगर पैकेट वन लॉस हो गया सो ये आपका यहाँ तक नहीं पहुँचा. ओके योर पैकेट वन हैज़ नॉट रीच द डेस्टिनेशन. ओके एंड उसका एक्नॉलेजमेंट भी नहीं आएगा सो आफ्टर टू मिनट व्हाट विल हैपन योर सेंडर इज वरीड नाउ. ओके कि आपका पैकेट वन आया नहीं सो व्हाट इट विल डू व्हाट योर सेंडर विल डू इन कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस इट विल रीसेंड द पैकेट. ओके
इट विल रीसेंड द पैकेट, बिकॉज यहाँ से जो क्या करेगा पैकेट वन को रिसेंड. ईच एंड एवरी सेंडर ऑलवेज कीप्स अ कॉपी ऑफ अ पैकेट एट देयर एंड अनटिल एंड अनलेस इट विल रिसीव द एक्नॉलेजमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर पैकेट फ्रॉम द रिसीवर साइड. जब तक के उस पर्टिकुलर पैकेट का, तो फॉर एग्जाम्पल ये वाला पैकेट है, जब तक के P1 का एक्नॉलेजमेंट रिसीवर से आ नहीं जाता, योर सेंडर ए विल कीप अ कॉपी ऑफ दैट पर्टिकुलर पैकेट. ओके, तो अपने पास में कॉपी रखेगा, और अगर 2 मिनट में अगर कभी नहीं आया एक्नॉलेजमेंट, देन इट विल रीसेंड द पैकेट. जब रीसेंड करेगा और अगर पैकेट वन पहुंचता है यहाँ पर और वापस यहाँ पर आता है तो आपको मिल जाएगा. ओके, सो दिस इज द सेकेंड केस. एक तीसरा केस भी हो सकता है, बस थोड़ा सा और फोकस करो. द थर्ड केस में भी लाइक कॉज ऑफ कंजेशन. ओके, नाउ मैं भी कुछ नए टर्म्स यूज कर रहा हूँ, आई विल एक्सप्लेन दीज टर्म्स लेटर. कॉज ऑफ द ट्रैफिक. ओके, होता है आपको 1 घंटे में यहाँ से वहाँ तक, फॉर एग्जाम्पल पॉइंट ए से पॉइंट बी, फॉर रीचिंग टू द डेस्टिनेशन यू रिक्वायर 1 आवर. ओके, बट कॉज ऑफ ट्रैफिक एंड कॉज ऑफ द कंजेशन यू टेक 1 आवर 15 मिनट, 1 आवर 20 मिनट. ओके, थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है. ओके, सो द सेम केस में हैपन इन द नेटवर्क ऑल्सो. ओके, द केस 3 इज लाइक योर पैकेट इज हैज लेफ्ट द सेंडर. ओके, यहाँ से निकला है, अब निकल के रास्ते में पहुंचा है, लेकिन यहाँ पे ना कुछ कंजेशन था, ये आपके मीडियम में, आपके कम्युनिकेशन चैनल में बहुत ट्रैफिक थी, तो शुक्र करो कि आपका पैकेट लॉस तो नहीं हुआ है, डिस्ट्रॉय तो नहीं हुआ, लेकिन वो सलामती से निकल गया. ओके, अब ये निकला, अब इसको पहुंचना चाहिए था टाइम पर, लेकिन नहीं पहुंच पाया. ओके, अब नहीं पहुंच पाया तो ये लेट पहुंचा. अब लेट पहुंचने के बाद में यहाँ पर आपका आया, तो यहाँ इसको लग गया, एग्जाम्पल ना, जस्ट इमेजिन इसको लग गया 1 मिनट 15 सेकेंड. ओके, इसको 1 मिनट 15 सेकेंड लग गया. आफ्टर रीचिंग एट वन एट द रिसीवर साइड एट द डेस्टिनेशन, व्हाट बी विल डू, व्हाट रिसीवर विल डू, इट विल रिसीव द पैकेट, इट द पैकेट विल बी रिसीव बाय द रिसीवर एंड इट विल सेंड द एक्नॉलेजमेंट पैकेट अकॉर्डिंग टू द ट्रेडिशन. ओके, इट विल सेंड द एक्नॉलेजमेंट. Now it will, when it will send the acknowledgement, then acknowledgement को आने को हो सकता है 1 ही मिनट लगे, बिकॉज हो सकता है ट्रैफिक कम हो गई हो, या स्टिल अगर ट्रैफिक होंगी तो हो सकता है 1 मिनट 10 सेकेंड लग गए, 1 मिनट 15 सेकेंड लगे. तो यहाँ पर देखो ये 1 मिनट 15 सेकेंड ऑलरेडी हो गया है, फिर यहाँ से ये निकला, और निकल के जब ये इतने रास्ते में रहेगा तो आपके 2 मिनट कम्प्लीट हो गए. एम आई राइट? 2 मिनट आपके यहीं पर कम्प्लीट हो गए. नाउ जब 2 मिनट कंप्लीट हो गए तो योर टाइमर जो आपका था वो खत्म हो गया, तो आपका सेंडर व्हाट सेंडर में थिंक, योर सेंडर में थिंक दैट द पैकेट विच आई हैव सेंट, आई थिंक इट इज लॉस्ट. ओके, या तो किसी रीजन की वजह से वो डिस्ट्रॉय हो गया है. तो व्हाट आई हैव टू डू, व्हाट योर सेंडर हैज टू डू, योर सेंडर हैज टू रीसेंड द पैकेट. अब आपका सेंडर क्या करेगा, पैकेट को रीसेंड करेगा. आपका जब सेंडर पैकेट को रीसेंड करेगा तो अब ये आपका पैकेट, सेम पैकेट आपका जा रहा है ये डायरेक्शन में. ओके, और यहाँ पर आपको थोड़ी देर के बाद में, आई थिंक मे बी 2 मिनट 15 सेकेंड से यहाँ पर पहुँचा, 2 मिनट 15 सेकेंड में आपका रिसीवर, आपका एक्नॉलेजमेंट पहुँच गया. व्हेन योर सेंडर विल रिसीव दैट एक्नॉलेजमेंट, इट विल रिसीव इट. ओके, बिकॉज उसको डिस्कार्ड तो नहीं कर सकता. तो योर सेंडर विल रिसीव दैट पर्टिकुलर एक्नॉलेजमेंट, योर सेंडर will receive that acknowledgement at 2 minute, after 2 minute 15 second, और उसको अपने पास mark कर लेगा. okay, mark ये करेगा कि the packet one has been sended. okay, अब दूसरी मदद तो तब आएगा जब आपका ये वाला packet वहाँ पर पहुँचेगा, because the packet one has already been received by the B, but वापस से आपका ये packet one पहुँच रहा है. वर packet one again यहाँ से जाएगा, यहाँ से जाने के बाद में जब यहाँ पर पहुँचेगा, तो what will be the situation? बी तो बोलेगा भाई मेरे पास में तो ऑलरेडी है. व्हाट बी विल थिंक, देखो यहाँ का जो सिचुएशन है, ऐसे कुछ सिचुएशन एग्जामिनर बनाते हैं वाइवा के अंदर और आपसे क्वेश्चन पूछेंगे. ओके, सो लाइक द सिचुएशन मे बी आस्क इन द वाइवा क्वेश्चन, इन द वाइवा एग्जाम. सो व्हेन योर पैकेट वन, जो उसका डुप्लीकेट है, ओके, व्हेन योर पैकेट वन विल रीच एट द डेस्टिनेशन साइड और एट द रिसीवर साइड, तो व्हाट बी विल से, योर रिसीवर विल से, see packet 1, Mr. packet 1, I have already received packet 1, who are you, you are the duplicate. Okay, so what B will do, B will simply discard the packet. Okay,
What we will do, we will simply discard the packet because B, that is receiver, has already received the packet P1. Okay, so it has already received the packet, so it will not accept this packet. Agar accept karega to fir problem ho jayega, to ye accept nahi karega balki usko simply discard karega. Okay, एंड उसी के लिए हमने सिक्वेंसिंग भी किया है यहाँ पर. तो सिक्वेंसिंग प्रॉपर है, नंबरिंग बराबर दी है, तो पहला वाला पैकेट P1 है, दूसरा वाला पैकेट आएगा P2, एक के बाद भी इसको रिसीव करते जाएंगे. ओके, सो दिस इज द रिलायबल सर्विस. ओके, दिस इज द सर्विस वी आर गेटिंग इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस. ओके, और यही चीज़ आपके कनेक्शन लेस सर्विस के अंदर उतनी नहीं मिलेंगी आपको, मतलब कि उतनी आपको अप टू दैट एक्सटेंट we will not get the reliable service in the connection less service. Okay, it does not believe in the retransmission of the packet. Your connection less service does not believe in retransmission, but our connection oriented service strongly believes in the retransmission if the packet get lost in between of the sender and receiver. Okay, so this is about the acknowledgement. Yahan par milta hai, nahi milta hai, this is slow, this is fast, this is the reliable service, this is not reliable service. Okay, this is error free service. Okay, this is the error free service. Okay, when we are again thoda sa aur hum log aage jaate hain, when we are sending a packet, am I going too fast? Anyone please reply. Okay, I'm going fast. Okay, I'll make it slow. Anyone please. Okay, okay, if you people are getting the concept, then it is okay. Okay, still I'll make my pace quite slow. Okay, it's fine. Okay, so now we'll talk about the error. Okay, in connection oriented service, I'll speak slow. Okay, so when we talk about this connection oriented service, so we get error free service. Okay, error free packets. Okay, but in case of connection less service, we get some sort of errors in the packet. Okay, maine aapse discuss kiya ki while the packets are traveling from this source, yahan par bahut jumbling ho gayi hai, but still mujhe diagram rakhna hai because last wala point samjhana hai. Okay, so isko thoda sa consider karo. While the packet is traveling from the source to the destination, okay, the packet get the noisy data. Okay, जैसे कि उसके अंदर कुछ, फॉर एग्जाम्पल आपके पास में 0101, आप फॉर एग्जाम्पल आपने डेटा भेजा यहाँ से. ओके, आपका डेटा सिग्नल्स में होके जाएगा ना यहाँ से, तो आपका डेटा है 0101. हो सकता है कि इसमें कुछ नॉइज ऐड हो जाए, एंड आफ्टर द नॉइज इज एडेड इन टू द ओरिजिनल डेटा, योर डेटा बिकम्स लाइक 1001. ओके, तो ऐसा कुछ हो जाए तो इट मीन्स कि आपका डेटा चेंज हो गया, बिकॉज वेन द नॉइज इज बीइंग एडेड इनटू द ओरिजिनल सिग्नल, ओरिजिनल डेटा, वह डेटा गेट्स चेंज. ओके, आपका डेटा चेंज हो जाएगा. ओके, और जब डेटा चेंज होगा, देन उसके लिए फिर हमको क्या करना पड़ेगा, वी नीड टू इम्प्लीमेंट सम सॉर्ट ऑफ मैकेनिज्म सो दैट योर डेटा विल गेट चेक एट द सोर्स पॉइंट एंड एट द डेस्टिनेशन पॉइंट बोथ. ओके, मतलब आपका डेटा सोर्स के पॉइंट पर भी, सोर्स के जगह पर भी चेक होगा और डेस्टिनेशन के जगह पर भी चेक होगा. कैसे होगा ये मैं आपको बताऊंगा. दैट्स वेरी सिंपल, यूजिंग CRC टेक्निक, एरर डिटेक्शन टेक्निक. वी कैन मेक यूज ऑफ द एरर डिटेक्शन टेक्निक, दैट इज CRC, साइक्लिक रिडंडेंसी चेक, CRC. CRC को हम लोग यूज़ करते हैं और उसके थ्रू फिर हम लोग अपना डेटा को कंपेयर करते हैं एट द सोर्स एंड एट द डेस्टिनेशन, सो दैट वी विल मेक श्योर दैट कि आर डेटा इज नॉइस फ्री, एरर फ्री. ओके, कैसे करते हैं थोड़ा सा हम लोग देखते हैं. अब ये रहा आपका पैकेट, थोड़ा सा मैं चेंज करता हूँ, आई विल मेक यूज ऑफ दिस ओपन बोर्ड. ओके, तो थोड़ा सा आपको और क्लियर होगा. ओके, सो दिस इज माई सोर्स नाउ. ओके, एंड दिस इज माई डेस्टिनेशन. ओके, माई पैकेट, ये मेरा पैकेट है यहाँ से यहाँ तक, थोड़ा सा मेरा बन नहीं रहा है सही से, काइंडली कंसिडर.
सो दिस इज माई पैकेट, मुझे पैकेट को अच्छे से बताना है क्योंकि पैकेट ने मुझे एक और चीज़ बताना है. सो दिस इज माई डेटा. ओके सो द पैकेट कंटेन द डेटा. सो वट एवर डेटा आई हैव दैट इज वन, फॉर एग्जाम्पल आई एम राइटिंग 1011. सो दिस इज माई डेटा विच आई वॉन्ट टू सेंड. ओके एंड दिस इज माई पैकेट. ओके दिस इज माई कंप्लीट, दिस इज माई पैकेट, पैकेट पी वन. ओके सो माई डेटा इज 1011, इट इज 11. ओके so otherwise you will see that these are the cell. So 1011 is my data. Okay, and this is the place where the CRC code will be there. Okay, now what is CRC? CRC is basically cyclic redundancy check, that is error detection technique from which the error can be detected. Okay, the CRC mechanism, अभी यहाँ के लिए तो आपका CRC है नहीं, आगे चल के हमको CRC आएगा, so that we'll learn later. सो ऑन दिस डेटा दैट इज 1011 पर हम लोग क्या करेंगे, अपने सी आर सी को अप्लाई करेंगे. ओके द सी आर सी विल बी अप्लाइड ऑन दिस डेटा दैट इज 1011 एंड विल गेट सम अमाउंट ऑफ डेटा. ओके उससे हमको कुछ एक डेटा मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल से हमको मिला 101. ओके सो आफ्टर अप्लाइंग द सी आर सी ऑन दिस डेटा वी हैव रिसीव दिस कोड दैट इज द सी आर सी कोड, सी आर सी कोड हमको मिला. ओके सो दिस सी आर सी कोड दिस 101. ओके दिस पैकेट नाउ, ये काम जो होना था हो गया. ओके नाउ दिस पैकेट विल बी सेंड टू द डेस्टिनेशन पॉइंट. ओके नाउ व्हेन दिस पैकेट विल रिसीव एट द डेस्टिनेशन, देन व्हाट, हाउ द रिसीवर इज गोइंग टू चेक द एक्यूरेसी ऑफ दिस डेटा कि ये 1011 का 1011 ही है या कुछ चेंज हो गया. ओके सो नाउ केस वन. ओके so this is my packet which has been received by the receiver. okay so this is the data section, this is the CRC section. okay so the same packet has been received over here, so that is 101 and 1. okay so what receiver will do, receiver will do the same procedure what the sender has done. okay again CRC will be applied to this data. okay acha ये पैकेट के साथ में ये सी आर सी कोड भी आया है, 101 ये आया है. ओके योर रिसीवर विल कीप दिस असाइड. ओके योर रिसीवर विल कीप दिस कोड दैट इज सी आर सी कोड असाइड एंड विल अप्लाई द सी आर सी, बिकॉज उसके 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 पास में सी आर सी मैकेनिज्म है. सो इट विल अप्लाई द सी आर सी मैकेनिज्म और सी आर सी एल्गोरिथम ऑन दिस पर्टिकुलर डेटा दैट इज 1011 एंड इट विल रिसीव द कोड. तो इसको जो कोड मिलेगा वो सेम मिलेगा बिकॉज द डेटा इज नॉट चेंज. ओके इन द केस वन, इन द केस वन द डेटा इज नॉट चेंज, तो ये 1011 का आपको 101 ही मिलेगा. सो योर रिसीवर विल मेक श्योर दैट यहाँ दिस डेटा, उसको तसल्ली होगी कि द डेटा इज करेक्ट. ओके ओके नाउ आई कैन यूज दिस डेटा, दिस इज द एरर फ्री डेटा वी आर गेटिंग इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस. नाउ जस्ट इमेजिन द केस टू, what will happen in the case 2, imagine करो the data which has been, अच्छा बीच में data चलते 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 यहाँ पर बहुत सारी कुछ noise थी. okay so वो noise की वजह से आपका data change हो गया and now the data is 1010. okay imagine this is 1010, the data which I have received is 1010. अब मुझे मालूम नहीं because the receiver don't know, अब यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं but now receiver don't know that the sender has sent 1010. okay उसको नहीं पता कि उसने 1011 भेजा है या 1010 भेजा है. रिसीवर हैज टू रिसीव द डेटा. नाउ आफ्टर रिसीविंग द डेटा इट विल अप्लाई द सीआरसी, दिस इज केस 2. ओके आई एम टॉकिंग अबाउट द केस 2, इट विल अप्लाई द सीआरसी ऑन दिस डेटा एंड आफ्टर अप्लाइंग द सीआरसी ऑन दिस डेटा ही द रिसीवर विल नॉट रिसीव दिस कोड, द रिसीवर विल नॉट रिसीव दिस कोड. व्हेन द रिसीवर विल नॉट रिसीव दिस कोड देन रिसीवर विल ऑटोमेटिकली कम टू नो दैट कि दिस डेटा इज नॉट करेक्ट, some noise has been added in the original data. okay so this is how the errors are being checked at the senders and at the receiver side, so that so we can make sure that the data what the sender has sent is been received by the receiver. okay so this is the simple technique that is CRC. we'll learn more about CRC in the later chapter in the error detection and correction mechanism. so वो तो बहुत आगे का part है, just to explain अबाउट दिस पार्ट दैट इज एरर फ्री एंड एरर, मैंने आपको वहाँ तक लेकर चला गया. ओके सो उसमें काफ़ी हमारा टाइम चला गया बट इट्स ओके, अगर आप लोग को समझा है, इफ़ यू हैव गॉट द कॉन्सेप्ट हाउ द थिंग्स आर हैपनिंग,
सो वेल एंड गुड, हमारा टाइम यूज वाला मतलब के यूज हुआ है। और अगर नहीं समझाया तो स्टिल आप बाद में भी मुझे पूछ सकते हैं, सो वी कैन एक्सप्लेन द सेम पार्ट एंड वी कैन रिपीट द पार्ट। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस एंड कनेक्शन लेस सर्विस। ओके, एंड द कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल इज टीसीपी, द लास्ट पॉइंट द टीसीपी दैट इज ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल इज द कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल which provide connection oriented service, and this is the connectionless service, sorry, connectionless protocol is the UDP, that is user datagram protocol. This is transmission control protocol and this is user datagram protocol, okay, which provide connectionless service. Okay, so these are a few points I've already added. Okay, you can find few more points, कुछ दो चार पॉइंट हम लोग और भी लगा सकते हैं, बुक्स के अंदर है, आप लोग रीड कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर काफ़ी सारा समय हम लोग ने बिताए हैं, थोड़ा सा आगे आगे चलते हैं। ओके, सो थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। ट्रांसपोर्टेशन आपका ट्रांसपोर्ट लेयर, ओके, दिस इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द रिलायबल डेटा ट्रांसपोर्ट एंड आर डेटा, बिकॉज एवरी वन वॉन्ट्स दैट डेटा टू बी इन सिक्वेंस एंड टू बी एरर फ्री। एंड योर ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोवाइड, यानी आपके ट्रांसपोर्ट लेयर के पास में दो ट्रक हैं, ओके, दो लॉरी है, जो ट्रांसपोर्टेशन आपकी कंपनी है, यानी कि ट्रांसपोर्ट लेयर के नाम की जो कंपनी है, इनके पास में दो लॉरीज हैं, दो व्हीकल हैं। ओके, एक का जो ड्राइवर है वो बहुत अच्छा है, वो पहुंचने के बाद में आपके मालिक को उनको रिप्लाई देता है। ओके, और रिप्लाई देने के बाद में ही फिर वहाँ से दूसरा ट्रक निकलेगा। लाइक वाइज थोड़ा सा आप ऐसे इमेजिन करो, एग्जांपल से, रिलायबल है, अच्छा है, गाड़ी अच्छे से चलाता है एंड ऑल दैट। इन कनेक्शन लेस कोई फ़ोन वोन नहीं करता, कहाँ पहुँचा, कैसा पहुँचा, एकदम फास्ट रैश ड्राइविंग करेगा। और अगर कहीं पैकेट आपका सामान अगर कहीं पर गिर जाए या कहीं कहीं पर कुछ हो जाए तो वो उसकी उसकी केयर नहीं करेगा, बट इन कनेक्शन ओरिएंटेड इट विल टेक केयर ऑफ योर सामान, योर लगेज। ओके, सो ये सारे एग्जाम्पल के थ्रू आप आसानी से समझ सकते हैं, दैट्स व्हाई आई गिव ऑलवेज गिव दिस एग्जाम्पल। आगे आगे बढ़ते हैं। दीज आर दी सम सर्विसेज प्रोवाइडेड बाई दी ट्रांसपोर्ट लेयर। एज दिस इज द ट्रांसपोर्ट लेयर, इट प्रोवाइड द सेगमेंटेशन सर्विस। डेटा इज कन्वर्टेड इन टू सेगमेंट्स बिफोर सेंडिंग, तो बेसिकली आपका डेटा को डिवाइड करने का काम है। द नेक्स्ट सर्विस इज सिक्वेंसिंग, मैंने सिक्वेंसिंग के बारे में बात किया। जस्ट टू कंपाइल द डेटा एट द अदर एंड, जस्ट टू कंपाइल द डेटा इन प्रॉपर ऑर्डर एट द रिसीवर साइड एट द अदर एंड द सिक्वेंसिंग इज डन। ओके, ईच सेगमेंट इज गिवन अ सिक्वेंस नंबर। ओके, सो यूजिंग द सिक्वेंसिंग इन विच द सिक्वेंस नंबर इज गिवन, मतलब एक एक सीरियल नंबर देते हैं सारे के सारे सेगमेंट को। ओके, जस्ट टू समझने के लिए कि हाँ ये पहला सेगमेंट है, ये दिस इज द सेकेंड सेगमेंट, थर्ड, फोर्थ एंड फाइव। ओके, सो दैट वी कैन क्रिएट, वी कैन रिसीव ऑल दो सेगमेंट इन अ प्रॉपर डायरेक्शन, इन द प्रॉपर वे, एंड वी विल कम टू नो इफ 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 एनी ऑफ द सेगमेंट इज नॉट रिसीव। फॉर एग्जाम्पल टोटल फाइव सेगमेंट्स वर देयर एंड वी रिसीव ओनली फोर सेगमेंट, ना अभी एक एक आपका कहाँ चला गया। सो यू कैन एटलीस्ट सी कि हाँ भाई हमारे पाँच थे, चार ही मिले, एक नहीं आया, मतलब एक एक रास्ते में कहीं पर अटक गया। सो यू विल वर्क आउट फॉर दैट सेगमेंट। ओके, सो ये फ़ायदा होता है, दिस इज द एडवांटेज ऑफ यूजिंग द सिक्वेंसिंग। ओके, देन आफ्टर वर्ड कनेक्शन इस्टेब्लिशमेंट, सो इट ऑल्सो हेल्प इन कनेक्शन इस्टेब्लिशमेंट बिफोर सेंडिंग। कनेक्शन इज टू बी एस्टेब्लिश विच इज डन बाई द ट्रांसपोर्टेशन विच इज डन बाई द ट्रांसपोर्ट लेयर। तो सो इट इज द थर्ड सर्विस। सो द फोर्थ सर्विस, अगेन ये तो हमारे कनेक्शन ओरिएंटेड कनेक्शन लेस की है, बट इट इज द यू नो बेसिक और द रूट सर्विस प्रोवाइडेड बाय द ट्रांसपोर्टेशन लेयर, दैट इज एक्नॉलेजमेंट। इन द ट्रांसपोर्ट लेयर इट प्रोवाइड द एक्नॉलेजमेंट टू द रिसीवर बाय द सेंडर, सो दैट योर सेंडर विल मेक श्योर दैट कि माय फर्स्ट पैकेट हैज बीन रिसीव्ड बाय द सेंडर, सॉरी बाय द रिसीवर। ओके, एंड नाउ आई कैन सेंड द नेक्स्ट पैकेट। ओके, दोनों में अलग अलग केसेस हो सकते हैं, आपके कनेक्शन ओरिएंटेड और कनेक्शन लेस। द लास्ट इज फ्लो कंट्रोल, ये भी एक टर्म है जो कि आपको बार बार सुनने में आएगा, बार बार आएगा, सो विल गो थ्रू इट। नाउ व्हाट इज फ्लो कंट्रोल, इट कंफर्म द ट्रांसफर रेट ऑफ द डेटा। ओके, अगेन विल गो टू दैट पर्टिकुलर ओपन बोर्ड, थोड़ा सा हम लोग इसे समझते हैं। सो दिस इज माई, अगेन दिस इज माई सेंडर एंड दिस इज माई रिसीवर। ओके, वी आर लर्निंग अबाउट द फ्लो कंट्रोल। ओके, तो हम लोग फ्लो कंट्रोल के बारे में पढ़ रहे हैं, तो फ्लो कंट्रोल का थोड़ा सा भी एक्सप्लेनेशन इसलिए ज़रूरी है, बिकॉज फ्लो कंट्रोल इज द वन कॉन्सेप्ट विच विल कम लेटर ऑल्सो। तो आपको अभी पता होना चाहिए वॉट इज फ्लो कंट्रोल, हाउ द फ्लो हैज टू बी कंट्रोल्ड। ओके, फ्लो ऑफ द डेटा इज टू बी कंट्रोल्ड। ओके,
So this is my sender and this is my receiver. Again, we'll take the same example, okay, in all the cases. So this is my sender and this is my receiver. Okay, I'm sending the data. Okay, so I have lot of packet in the sequence. Okay, to mere paas mein ye mera first packet, uske piche mera second packet, uske piche mera third packet, and so on. Mere paas mein bahut sare packet hai jo ki line mein lage. Okay, because I may have a big file which I want to send to the receiver, and that particular file is divided into number of packets. Okay, so uske bahut sare packet ban jayenge. So packet number 1, 2, 3, 4, 1000, 2000, 5000, itne sare packet ban gaye. All the packets are sent now. अब आपका सेंडर, योर सेंडर इज हैविंग सम लिमिटेशन, योर सेंडर इज हैविंग सम कैपेबिलिटी टू सेंड, एंड योर रिसीवर हैज आल्सो हैव सम कैपेसिटी टू रिसीव. ओके, कितनों आपके कितने पैकेट एक साथ में सेंडर सेंड कर सकता है, दिस इज द कैपेबिलिटी. उसकी कैपेसिटी कितनी है, और यहाँ पर इसकी कैपेसिटी कितनी है आपके रिसीवर की, कितने पैकेट एक साथ में ये रिसीव कर सकता है. ओके, सो ये दोनों के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग है, ये दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग है कि भाई एक काम कर, रिसीवर और सेंडर आपस में मिलेंगे एंड दे विल टॉक टू ईच अदर एंड दे विल से भाई नाउ व्हाट वी कैन डिसाइड. यू सेंड, रिसीवर क्या बोलेंगे, यू सेंड फाइव पैकेट्स पर सेकेंड सो दैट आई कैन रिसीव इट ईजीली. ओके, तो ते को भी भारी नहीं पड़ेगा और मेरे को भी भारी नहीं पड़ेगा. ओके, सो आपको सेंड करना भी आसान, मेरे को रिसीव करना भी आसान. ओके, तो जो फ्लो है, द फ्लो इज कंट्रोल्ड बाय सेंडर एंड रिसीवर विद द हेल्प ऑफ द सिंक्रोनाइजेशन. उन्होंने आपस में सिंक किया एंड दे हैव डिसाइडेड दैट फाइव पैकेट्स पर सेकेंड विल बी सेंड. मैं आप जस्ट एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ, वो इतने ही होते और ज़्यादा होते हैं. तो फाइव पैकेट्स पर सेकेंड विल बी सेंड एट अ टाइम. ओके, तो ये आपका सेंडर क्या करेगा, ये सेंडर के लिए भी आसान, तो फाइव पैकेट्स एक सेकेंड में भेजेगा एंड यू रिसीव विल रिसीव फाइव पैकेट्स पर सेकेंड, वो उसको एक एक करके प्रॉपरली रिसीव कर लेगा. ओके, अब इसके थोड़े से कॉन्सिक्वेंसेस होना. ये तो चलो हमारा एक अच्छा पार्ट वाला हो गया. ठीक है, इमेजिन द सिंक्रोनाइजेशन हैज नॉट बीन डन एंड द फ्लो कंट्रोल इज नॉट मेंटेन, द फ्लो इज नॉट कंट्रोल्ड, द फ्लो इज नॉट कंट्रोल्ड, देन व्हाट विल हैपन, your sender is sending andhadhun. Okay, your sender is sending the packet like andhadhun. Okay, ho sakta hai wo 50 packet, yahan par 50 packet kya kar raha hai, wo 50 packet per second wo bhej raha hai, and your receiver is not that much capable. Okay, your receiver is not that much capable and it is not accepting those packets. So what is happening basically, it is only accepting 5 packets per second, ya ek time pe wo 5 packet receive kar raha hai, baki ke 45 kahan ja rahe hai mere packet. Now just try to understand and just थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगा के सोचो कि what about these 45 packets? Now these 45 packets are not received. अच्छा, इसके बाद में जो एक queue रहेगा, because every terminal is maintaining some sort of queue. ठीक है, तो उनके पास में queue रहेंगी. So that queue, in that particular queue, whatever packet it will receive, whatever number of packet it will receive from the receiver, so इसको क्या करेगा, सेव करेगा, अपने क्यू में सेव करेगा. तो यहाँ पर सेव होती जाएगी, सेव होती जाएगी, सेव होती जाएगी, और सेव होने के बाद में वो क्या करेगा, फिर एक एक को प्रोसेस करके अपने पास लेता जाएगा. ओके, सो इफ योर रिसीवर इज नॉट दैट मच कैपेबल ऑफ रिसीविंग 50 पैकेट, देन वॉट विल हैपन, एंड वॉट विल हैपन टू दिस 45 पैकेट्स और द रिमेनिंग पैकेट, दे ऑल विल गेट लॉस्ट, बिकॉज ये इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा. Your receiver will not accept these packets, remaining packets, and what about these packets, they will get lost. Okay, so inka jab 45 packets ka jab aapka aapke paas mein acknowledgement nahi aayega sender ke paas mein, to kya karna padega, again sender need to send retransmit, again your sender needs to retransmit these 45 packets. यानी अपना जो मेन काम है वो छोड़ के उसको ये 45 पैकेट्स को रीट्रांसमिट करना पड़ेगा. बोलो, काम बड़ा नहीं पड़ा, काम हमारा बढ़ गया. ठीक है, इसके लिए फ्लो कंट्रोल इज मस्ट. फ्लो को मेंटेन करना, फ्लो को कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, तो ये टॉपिक आगे भी चल के आएगा, हम लोग काफ़ी डीप जा रहे हैं एक्चुअली, लेकिन मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा अभी ये क्लियर होते चले तो आगे हम लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी. So these are services provided by the transport layer, that is segmentation. Data को divide करेंगे segments में,
देन सिक्वेंसिंग हर से हर हर सेगमेंट को एक सिक्वेंस नंबर देंगे. आफ्टर दैट कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट के लिए आपको हेल्प करेगा, देन एक्नॉलेजमेंट रिसीव करेंगे एंड फ्लो को कंट्रोल करेगा. सो दीज आर द डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द ट्रांसपोर्ट लेयर. ओके सो ये फर्स्ट स्लाइड, सेकंड स्लाइड, दिस इज द थर्ड स्लाइड. सी ओवर हियर फ्रॉम सेशन लेयर यू आर गेटिंग द डेटा विच आर इन द फॉर्म ऑफ सेगमेंट्स. आपका डेटा उसके अंदर हर किसी पर हेडर लगेगा. देखो यहाँ पर हेडर्स लगे हैं और यहाँ पर हेडर्स निकल के आपका डेटा सेशन लेयर को जाएगा. कहाँ पर? आपके रिसीवर साइड पे. दिस इज द टैग लाइन. ट्रांसपोर्ट लेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिलीवरी ऑफ अ मैसेज फ्रॉम वन प्रोसेस टू अनदर प्रोसेस. तो बेसिकली आपका आगे आगे चल के मैं ये भी बताऊँगा आप लोगों के प्रोसेस पे जाना मतलब कैसा है. ओके तो अभी ये पॉइंट पे समझ में नहीं आएगा लेकिन आगे समझ में आएगा आप लोग को. सो वही बेसिकली आपके जो सेगमेंट्स हैं, वट एवर सेगमेंट यू हैव बीन, सो सेगमेंट्स को ले जाने के लिए, आपके मैसेज को ले जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर. एंड रिगार्डिंग दी सर्विसेज वी हैव ऑलरेडी डन दिस सर्विसेज. दिस इज द बेसिक इंट्रोडक्शन. देखते हैं टाइम कितना हुआ है, बिकॉज हम लोग ने काफ़ी टाइम इसमें लगाया है. 44. एक और सेशन अलग है, सेशन है और प्रेजेंटेशन है और एप्लीकेशन है, तो नहीं हो पाएगा आज. एक ही लेयर हम लोग कर पाए हैं. सेशन देखते हैं, सेशन ट्राई करते हैं. सेशन इज वेरी सिंपल. ओके सेशन ट्राई कर लेते हैं, एक दो मिनट लगेंगे इसको भी. सो दिस इज द फिफ्थ लेयर नाउ. ओके आप थोड़ा सा इमेजिन करते जाइए तो आपके पास में ये रही आपकी सारी लेयर्स, स्टार्टिंग फ्रॉम द फिजिकल, डेटा लिंक, नेटवर्क, ट्रांसपोर्ट, सेशन, प्रेजेंटेशन, एप्लीकेशन. सो फिजिकल होगी, डेटा लिंक, देन नेटवर्क, देन ट्रांसपोर्ट, नाउ द नंबर इज ऑफ सेशन लेयर. ओके सो दिस इज द फिफ्थ लेयर ऑफ द ओएसआई रेफरेंस मॉडल. And basically it is used for establishing the session between the sender and the receiver. You can see the second point, that is sender and the receiver. दोनों के बीच में session को establish करने के लिए और maintain करने के लिए this session layer is responsible. Okay? Session layer, presentation layer का उतने कुछ ज़्यादा function नहीं है, internal functions है. इसके लिए उसका अलग से chapter और अलग से explanation नहीं है अमान. सो यहाँ पर उसका जो एक्सप्लेनेशन है वो बहुत ही शॉर्ट में है, बट स्टिल आगे चल के इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे. ओके सो इट मेंटेन द सेशन अंटिल कम्युनिकेशन कंप्लीट. सो जब तक डेटा कम्प्लीटली सेंड नहीं होगा तब तक वो सेशन को मेंटेन करके रखेगा. योर सेशन लेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. आफ्टर कम्प्लीशन इट टर्मिनेट द सेशन. तो जब हो जाए तो इट विल टर्मिनेट करें. तो क्या क्या काम है, नीचे फंक्शंस मैंने लिखा हूँ. It establish the connection, it maintain the connection, and it terminate the connection. Okay, so establishing, maintaining, and terminating, these three functions are being provided by the, or it is done by the session layer. If session breaks in between, then recovery is done by it. Okay, हो सकता है session time out हो जाए, session का कुछ issue आ जाए, तो उन issue को भी handle आपका session layer ही करेगा. Then again, it is responsible for data synchronization. डेटा को सिंक्रोनाइजेशन करने के लिए भी एक पॉइंट यहाँ पर है. सो बेसिकली द फोकस इज ऑन एस्टैब्लिशिंग, मेंटेनिंग एंड टर्मिनेटिंग द कनेक्शन ऑफ द वट एवर कम्युनिकेशन इज हैपनिंग. ओके जो भी आई से कम्युनिकेशन, बिकॉज इन जनरल टर्म आई से कम्युनिकेशन, इट मीन दैट इफ़ यू आर सेंडिंग सम डेटा, इफ यू आर रिसीविंग सम डेटा, सो दिस इज नथिंग बट द कम्युनिकेशन विच इज हैपनिंग बिटवीन द सेंडर एंड द रिसीवर. ओके सो आई से इन जनरल आई से कम्युनिकेशन. ओके तो बस इतना सा इसके बारे में है, सेशन लेयर के बारे में. सो अगेन यहाँ पर सिंक्रोनाइजेशन के लिए एक छोटा सा यहाँ पर ब्लैक पॉट दिखाया गया है, जस्ट फॉर द सिंक्रोनाइजेशन पर्पस. सो गेटिंग द डेटा फ्रॉम द प्रेजेंटेशन लेयर एंड गिविंग टू द ट्रांसपोर्ट लेयर. यहाँ से मिल रहा है ट्रांसपोर्ट लेयर से और ऊपर देगा प्रेजेंटेशन लेयर को. तो ऐसे एक डायग्राम हमको बताना होता है. द सेशन लेयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डायलॉग कंट्रोल एंड सिंक्रोनाइजेशन. सो दिस इज द टैग लाइन यू कैन यूज फॉर द सेशन लेयर. Okay, so it is enough for today. We have done two layers, that is transport layer. Transport layer ke bahut sare kaam hote hain actually. Iske liye humko uske liye kafi time bhi laga hai. Aur session layer ka to utna nahi hai, bas utna apne session ko maintain karne ka kaam hai. Then regarding this presentation layer, regarding this application layer, and the summary of this layer. Okay, well then we'll complete this layer, so we'll complete the chapter also. Okay, so tomorrow if we are having lecture, tomorrow we have lecture. कल लेक्चर है हमारा, कल बोलते ही नहीं बाबा, फ्राइडे सी एन. हाँ लेक्चर है हमारा कल,
ग्यारह बजे लेक्चर है. ओके सो आई विल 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 कवर दैट पर्टिकुलर टॉपिक टुमारो. ठीक है आज के लिए. यस रुपैया आई एम गिविंग अटेंडेंस. ओके सो ठीक है. थैंक यू फॉर दी थैंक यू फॉर अटेंडिंग द सेशन. ओके आई एम पोस्टिंग द लिंक. आपके लिए एक छोटा सा क्विज भी रखा था मैंने दैट यू नीड टू अटेंड राइट नाउ. ओके सो उसके पहले हम लोग एक थोड़ा सा क्विज अटेंड करते हैं. आपके लिए शीट शेयर नहीं करूँगा मैं पहले वो कर लेता हूँ. आपको अटेंडेंस दे देता हूँ. आप लोग अटेंडेंस फिल करते रहो. सो मीनवाइल आई विल पोस्ट द शॉर्ट क्विज. ओके एक तीन क्वेश्चन का क्विज है. I'm just using it for the trial purpose. Okay, you can go to the menti.com. Okay, as I think other faculties are also doing on the menti. So I'm also trying on menti so that the quiz will be given to you in between of the session. In between of the session, so that you can attend those questions and you can gain the things. Okay, so just mark your attendance right now. Mark your attendance. Meanwhile, I will post the quiz to you. Okay. I'm stopping the presentation. Stopping the recording also.